हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग आप सभी को। मेरा नमस्कार, मैं शरद कौर आप सभी का इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ। टुडे वी आर गोइंग टू लर्न वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ नाइन्थ साइंस। एक्चुअली वी हैव स्टार्टेड द सिक्स्थ चैप्टर ऑफ नाइन्थ साइंस, दैट इज क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स। वी हैव सीन the first video of this chapter is the classification of living organism. R.H. Whittaker classified the living organism into five kingdoms, and that five kingdoms are monera, protista, fungi, plants and animal respectively. In this year we are going to classify the plants, or we are going to study the classification of plants in current year or in the ninth year or in the ninth standard. And in next year or in 10th standard we will classify the kingdom Animalia. इसी साल में और नाइन्थ में हम क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स के बारे में स्टडी करने वाले, और इन टेंथ और इन नेक्स्ट ईयर और नेक्स्ट स्टैंडर्ड we are going to classify the classification of animals. और next standard में और दसवीं में हम classification और animals का classification के बारे में study करेंगे। तो चलो classification of plants लेके जा रहे, very important chapter है classification of plants. classification of plants You know, living organisms are classified into five kingdom. Who classified the living organism into five kingdom? R.H. Whittaker. Whittaker ने वो living organism का classification five kingdom में किया है। उसी kingdom में से जो fourth वाला kingdom है, that fourth kingdom or that is the second last kingdom of living thing, that is plants or plantia kingdom. This kingdom again classified into various parts according to some criterias. Which criteria are considered for classification? First criteria, if that plants have presence or absence of conducting tissue. If that plants have presence of or absence of seed. Second criteria used for classification, that is if they have a seed, that seed is enclosed in the fruit or that seed is naked. That is second criteria used for classification of plants. And third criteria, if they have a seed inside the fruit, that seed has single cotyledon or two cotyledons, means that seed is again classified into monocots and dicots. These are the three criteria used by Acher. What is the name of the botanist? That botanist जिसने plants का classification किया, उसी का नाम क्या है? Acher. And Acher classified the plant kingdom into various parts. The first part, that is cryptogams, and second, that is phanerogams. Today we are going to learn about only cryptogams. आज हम खाली cryptogams जो प्लांट्स का फर्स्ट क्लासिफिकेशन है उसके बारे में स्टडी करेंगे, डिस्कस करेंगे क्रिप्टोगैम्स। क्रिप्टोगैम्स किंगडम प्लांट्स और ये सब किंगडम क्या आएगा? सब किंगडम दैट इज क्रिप्टोगैम्स। क्रिप्टो मीन्स they have a hidden structure, and gams means reproductive organ. Which is the reproductive organ in plant? Plant mein reproductive organ kaun sa hai? Seed, flower, seed. But those plants have a lack of reproductive organs, or those plants do not bear the seed or flower, all that plants are included in the cryptogams. Jo plant ko सीड ने, जिस प्लांट को फ्लावर नहीं है, मीन्स
दे हैव अ लैक ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. सच प्लांट्स आर इंक्लूडेड इन क्रिप्टोगैम्स. क्रिप्टोगैम्स मीन्स लैक ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स. व्हाट इज लैक ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. लैक ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आर कॉल्ड एज क्रिप्टोगैम्स. क्रिप्टोगैम्स में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स अब्सेंस होते हैं. मीन दे डू नॉट बियर द फ्रूट और सीड. जिसमें फ्रूट सीड जो है वो नहीं होता. ऑल दीज प्लांट्स इंक्लूडेड इन क्रिप्टोगैम्स. वो सभी प्लांट्स क्रिप्टोगैम्स में. नाउ क्रिप्टोगैम्स अगेन क्लासिफाइड इन टू वेरियस क्लास. ये सब किंगडम है प्लांट्स का. फर्स्ट किंगडम प्लांट्स. प्लांट्स आर क्लासिफाइड इन टू टू सब किंगडम. फर्स्ट वन क्रिप्टोगैम्स एंड सेकेंड वन फैनेरोगैम्स. वी विल स्टडी अबाउट द फैनेरोगैम्स इन द नेक्स्ट वर्चुअल क्लास. फैनेरोगैम्स के बारे में हम नेक्स्ट वर्चुअल क्लास में डिस्कस करने वाले हैं. आज हम खाली क्रिप्टोगैम्स फर्स्ट सब किंगडम हम स्टडी करने वाले. दिस क्रिप्टोगैम्स अगेन क्लासिफाइड इन टू थ्री क्लासेस. क्रिप्टोगैम्स मीन्स लैक ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन. दे डू नॉट बियर द सीड. डू नॉट बियर सीड. जिसमें सीड नहीं होता मीन्स रिप्रोडक्टिव ऑर्गन नहीं होता वो क्रिप्टोगैम्स है. दिस क्रिप्टोगैम्स आर अगेन क्लासिफाइड इन टू थ्री क्लासेस. योर क्रिप्टोगैम्स फर्दर थ्री क्लासेस में वो डिवाइड होता है. फर्स्ट क्लास दैट इज कॉल्ड एज थैलोफाइटा. थैलोफाइटा. सेकेंड वन इज कॉल्ड एज ब्रायोफाइटा. एंड लास्ट वन इज कॉल्ड एज टेरिडोफाइटा. देखो पी इज अ साइलेंट वर्ड. ये पी इज द हिडन वर्ड. ये पी जो है वो हिडन है साइलेंट है. इसलिए प्रोनाउंसिएशन ऑफ दिस वर्ड दैट इज टेरिडोफाइटा. क्रिप्टोगैम्स आर क्लासिफाइड इन टू फर्दर थ्री क्लासेस. फर्स्ट क्लास दैट इज थैलोफाइटा. सेकेंड क्लास दैट इज ब्रायोफाइटा. एंड लास्ट वन टेरिडोफाइटा. नाउ वी विल कंटिन्यू थैलोफाइटा. देखो दिस प्लांट डू नॉट बियर द सीड. ओ प्लांट में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन नहीं होते. हाउ डू दे रिप्रोड्यूस. रिप्रोडक्टिव ऑर्गन नहीं होते तो इसका रिप्रोडक्शन कैसा होता है. मोस्टली दे रिप्रोड्यूस बाय स्पोर फॉर्मेशन. दे रिप्रोड्यूस बाय असेक्सुअल मेथड लाइक एग फ्रेगमेंटेशन सेगमेंटेशन. स्पोर फॉर्मेशन सेगमेंटेशन से उसका क्या होता है रिप्रोडक्शन होता है. फर्स्ट थैलोफाइटा. विच प्लांट्स आर इंक्लूडेड इन थैलोफाइटा. कौन से प्लांट्स थैलोफाइटा में इंक्लूड होते हैं. इफ यू पुट अ वॉटर फ्रॉम अब इफ यू पुट अ ग्रीनिश वॉटर फ्रॉम द पॉन्ड. किसी पॉन्ड में से आपने ग्रीनिश वॉटर लिया. इफ यू सो इन दैट वॉटर यू विल गेट द ग्रीनिश फाइबर्स. उसी वॉटर में आपको क्या मिलेगा. ग्रीनिश फाइबर मिलेगा. इफ यू वॉश दिस फाइबर्स विथ क्लीन वॉटर. अभी वो फाइबर्स आपने क्लीन वॉटर से वॉश किया. आफ्टर वॉशिंग दैट फाइबर्स पुट अ सिंगल थ्रेड सिंगल फाइबर ऑफ दैट वॉटर. वो सिर्फ ग्रीनिश थ्रेड लेयर को सिंगल फाइबर लिया सिंगल थ्रेड लिया. पुट ऑन अ ग्लास स्लाइड कवर विथ ग्लास स्लिप एंड ऑब्जर्व अंडर द माइक्रोस्कोप. अने वो आपने माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जर्व किया. यू विल गेट द सच टाइप ऑफ स्ट्रक्चर. तो आपको ऐसा स्ट्रक्चर मिलेगा. दिस टाइप ऑफ स्ट्रक्चर यू विल गेट देयर. देखो ये ऐसा स्ट्रक्चर मिलेगा. दिस स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज ये जो स्ट्रक्चर मिलेगा. दिस स्ट्रक्चर इज कॉल्ड एज स्पायरोगायरा. स्ट्रक्चर आपको मिलेगा वो स्पायरोगायरा. यहां पे दीज आर द थ्रेड लेग पार्ट. ये थ्रेड लेग पार्ट है. दे कंटेन द क्लोरोप्लास्ट. उसी में क्लोरोप्लास्ट होता है. दे हैव न्यूक्लियस. ये न्यूक्लियस है.
इट इज सेल वॉल, ये सेल वॉल है, यहाँ पे जो लेयर होता है वो दैट इज कॉल्ड एज क्लोरोप्लास्ट। इफ यू सॉ द फीचर्स और कैरेक्टर्स ऑफ दिस क्लास थैलोफाइटा, इफ यू सॉ अभी अपने थैलोफाइटा क्लास में जो प्लांट्स इंक्लूड होते हैं उसका कैरेक्टर देखा, सबसे पहले दीज आर एक्वेटिक, ये क्या होते हैं, ऑल प्लांट्स इन थैलोफाइटा आर एक्वेटिक प्लांट्स, दे मे बी लिव इन फ्रेश वाटर और सलाइन वाटर, एक्वेटिक है तो फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं और सम एक्वेटिक सम प्लांट्स इंक्लूडेड इन थैलोफाइटा फाउंड इन फ्रेश वाटर और सम प्लांट्स इंक्लूडिंग इन थैलोफाइटा फाउंड इन सलाइन वाटर, कुछ प्लांट्स स्लाइन वाटर में मिलते हैं, कुछ प्लांट्स फ्रेश वाटर में होते हैं, मीन्स दे आर एक्वेटिक। सेकेंड, दिस प्लांट्स आर मोस्टली ऑटोट्रॉपिक्स इन नेचर, ये प्लांट्स मोस्टली क्या होते हैं, ऑटोट्रॉपिक्स इन नेचर होता है, ऑटोट्रॉपिक यू नो डेफिनेशन ऑफ द ऑटोट्रॉपिक, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ ऑटोट्रॉपिक, टेल मी क्या होता है डेफिनेशन, दोज प्लांट्स कैन मेक देयर ओन फूड, जो प्लांट्स खुद का फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, व्हाई दे प्रिपेयर देयर ओन फूड, व्हाई प्लांट्स आर मोस्टली ऑटोट्रॉपिक, बिकॉज दे हैव अ ग्रीन पिगमेंट दैट इज क्लोरोप्लास्ट और क्लोरोफिल, उसी में क्या होता है ग्रीन पिगमेंट होता है क्लोरोप्लास्ट और क्लोरोफिल, एंड बिकॉज ऑफ दैट क्लोरोफिल दे कैन मेक देयर ओन फूड, सो दे आर कॉल्ड एज ऑटोट्रॉपिक और ऑटोट्रॉप्स। थर्ड, दिस प्लांट्स डू नॉट हैव अ कंडक्टिंग टिश्यू, व्हाट इज बाय कंडक्टिंग टिश्यू, कंडक्टिंग टिश्यू मीन्स दे हैव इंक्लूडेड और सच टाइप ऑफ टिश्यूज विच कैरी द फूड मिनरल एंड वाटर, जो टिश्यू प्लांट्स में जो टिश्यू होते हैं वो फूड वाटर मिनरल्स कैरी करते हैं, दैट टिश्यूज आर कॉल्ड एज कंडक्टिंग टिश्यू, विच आर द कंडक्टिंग टिश्यू इन प्लांट्स लाइक एज जाइलम एंड फ्लोएम, थैलोफाइटा और द प्लांट्स इंक्लूडेड इन थैलोफाइटा डू नॉट हैव अ कंडक्टिंग टिश्यूज, दे डू नॉट हैव अ कंडक्टिंग टिश्यू, उसमें कंडक्टिंग टिश्यू नहीं होते लाइक फ्लोएम एंड जाइलम आर एब्सेंट। नेक्स्ट कैरेक्टर, दे हैव अ थ्रेड लाइक बॉडी, उसका बॉडी इफ यू सॉ द थ्रेड ऑफ स्पाइरोगायरा का अपने स्ट्रक्चर देखा, दे हैव अ वेरी सॉफ्ट एंड थ्रेड लाइक बॉडी, वो प्लांट्स का बॉडी कैसा होता है, सॉफ्ट एंड थ्रेड लाइक बॉडी, सॉफ्ट एंड थ्रेड लाइक बॉडी। थर्ड क्या है, दे डू नॉट हैव अ स्पेशल कंडक्टिंग टिश्यू, दे डू नॉट हैव अ रूट स्टेम एंड लीव्स, ये जो प्लांट्स है उसमें रूट स्टेम लीव्स नहीं होते, कंडक्टिंग टिश्यू भी एब्सेंट होते हैं, रूट स्टेम लीव्स भी एब्सेंट होते हैं, डू नॉट हैव रूट स्टेम एंड लीव्स। एंड फोर्थ दैट इज एग्जांपल्स, व्हिच प्लांट्स आर इंक्लूडेड इन दिस क्लास और व्हाट आर द एग्जांपल्स ऑफ थैलोफाइटा, थैलोफाइटा में कौन से प्लांट्स इंक्लूड हो गए, एक तो आपके सामने मैंने ड्रॉ किया है, फर्स्ट वन स्पाइरोगायरा, एग्जांपल स्पाइरोगायरा, सेकंड कारा और इट इज आल्सो कॉल्ड एज यूलोथ्रिक्स, और आल्सो द थर्ड एग्जांपल दैट इज अल्वा, दीज आर द वेरियस टाइप ऑफ प्लांट्स इंक्लूडेड इन थैलोफाइटा। सेकेंड क्लास ऑफ क्रिप्टोगैम्स दैट इज ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा अभी ये ब्रायोफाइटा कौन से प्लांट्स इंक्लूड हो गए ब्रायोफाइटा में, देखो वेरी सिंपल है, इफ यू सॉ इन रेनी सीजन, आपने रेनी सीजन में देखा होगा, यू विल नोटिस सम ग्रीनिश लेयर ऑन द वॉल्स, जहां पे मॉइस्ट प्लेस होता है लाइक एज स्टोन
लाइक एज वॉल्स ऑफ द हाउसेस, हाउसेस के जो वॉल्स होते उसी पे जहाँ पे मॉइस्ट रीजन होता है, ऑन दैट रीजन यू विल गेट सम ग्रीनिश लेयर, उसी रीजन पे आपको सम ग्रीनिश लेयर मिलेगा। इफ यू कट वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ दैट लेयर एंड पुट ऑन द ग्लास स्लाइड कवर विथ ग्लास लिड एंड ऑब्जर्व अंडर द माइक्रोस्कोप। देखो रेनी सीजन में जो वॉल्स पे वो ग्रीनिश लेयर जो आता है उसी ग्रीनिश लेयर का वेरी माइन्यूट पार्ट आपने कट किया और वो अंडर माइक्रोस्कोप, इफ यू ऑब्जर्व इट माइक्रोस्कोप के अंडर आपने ऑब्जर्व किया, यू विल गेट द स्ट्रक्चर, फ्लैट स्ट्रक्चर, आपको फ्लैट स्ट्रक्चर आएगा, थैलोइड स्ट्रक्चर आएगा, लाइक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर आएगा। दैट स्ट्रक्चर बिलोंग्स टू और दैट प्लांट्स बिलोंग्स टू ब्रायोफाइटा। अभी देखो आफ्टर रेनी सीजन, जब तक रेनी सीजन है और जब तक वो दैट वॉल्स आर मॉइस्ट, दे हैव अ लॉट ऑफ वॉटर, यू विल गेट ग्रीनिश लेयर। जब रेनी सीजन कंप्लीट होता है, फिनिश होता है आफ्टर रेनी नेक्स्ट सीजन एंड आफ्टर सम टाइम्स, कई पीरियड के बाद यू विल नॉट गेट दैट लेयर देयर, आपको उसी वॉल पे लेयर नहीं मिलेगा। व्हाई? बिकॉज देर इज नो वॉटर, वहां पे वॉटर नहीं है। जब तक वॉटर है तब तक दिस प्लांट्स इन ब्रायोफाइटा रिप्रोड्यूसेस। जब तक वॉटर है, मॉइस्ट प्लेस है, तब तक वो प्लांट्स क्या होते, रिप्रोड्यूस होते। जब वॉटर स्टॉप हो जाता है, वॉटर लॉस हो जाता है, तो उसका रिप्रोडक्शन प्रोसेस भी क्या हो जाता है, स्टॉप हो जाता है। मीन्स दिस प्लांट्स मोस्टली ग्रो ऑन सॉलिड लेयर बट रिक्वायर वॉटर फॉर रिप्रोडक्शन, देयरफॉर द प्लांट्स इंक्लूडेड इन ब्रायोफाइटा आर कॉल्ड एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको फिल इन द ब्लैंक्स और एमसीक्यू के लिए आ जाएगा, आ सकता है। एम्फीबियंस, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम, व्हाट यू मीन बाय एम्फीबियंस? एम्फीबियंस मीन्स दे require or they grow on the land but require water for reproduction, these plants are called as amphibians। ये bryophyta में जो plants आते हैं वो soil और walls जो है उस पर grow होते हैं, पर उसका reproduction के लिए they require water, मगर reproduction के लिए water necessary होता है, therefore these plants are called as amphibians of plant kingdom। Very important है amphibians word, ध्यान में रखो, remember yourself। सेकेंड कैरेक्टर, इफ यू सॉ द स्ट्रक्चर ऑफ दिस प्लांट्स, उसी ये प्लांट्स का स्ट्रक्चर आपने देखा, यू विल गेट फ्लैट रिबन डिस्क लाइक स्ट्रक्चर। फ्लैट होता है रिबन, रिबन मीन्स वो जो फ्लैटिंग और लिलोंगेट स्ट्रक्चर होता है। थर्ड डिस्क लाइक होता है, थैलोइड होता है स्ट्रक्चर। थर्ड कैरेक्टर, दिस प्लांट्स आल्सो डू नॉट हैव अ रूट स्टेम एंड लीव्स, ये प्लांट्स को भी रूट स्टेम लीव्स नहीं होता, डू नॉट हैव रूट स्टेम और लीव्स। आल्सो ऑब्सेंस ऑफ कंडक्टिंग टिश्यू, यहां पे कंडक्टिंग टिश्यू, यहां पे भी क्या होता है, ऑब्सेंस होता है, means xylem and phloem are not present in this bryophyta class plants, they do not have a root stem leaves but or instead of root they have a root like structure, instead of stem they have a stem like structure, instead of leaves they have a leaves like structure are called rhizomes। dekho true रूट स्टेम लीव्स नहीं होते, मतलब उसी स्ट्रक्चर जैसा अनादर स्ट्रक्चर उसमें प्रेजेंट होता है एंड दैट स्ट्रक्चर आर कॉल्ड एज राइजोम्स, मगर दे डू नॉट फंक्शन विथ दिस स्ट्रक्चर, मतलब उसका फंक्शन ये रूट स्टेम लीव्स जैसा नहीं होता, वो खाली रूट स्टेम लीव्स जैसा दिखता है। फॉर एग्जाम्पल, इसके एग्जाम्पल देखा तो क्या आएगा, मॉस आएगा, रिक्सिया, मर्केंशियम,
These are the examples of class bryophyta. अभी देखो इसका फिगर कैसा आएगा. ये ल्यूज लाइक स्ट्रक्चर है, ये डिस्क लाइक आपको मिलेगा और यहां पे ऐसा जो होता है दीज आर कॉल्ड एज राइजोड्स. ये रूट लाइक स्ट्रक्चर दिखता है आर कॉल्ड एज राइजोड्स, इसको राइजोड्स कहा जाता है. एंड एट द टॉप ऑफ दिस प्लांट दे हैव अ ये जो क्या होता है दीज आर कॉल्ड एज इट इज कॉल्ड एज स्टॉक STALK. स्टॉक होता है एंड इट इज कॉल्ड एज ये जो अपर होता है वो कैप्सूल जैसा होता है दैट इट इज कॉल्ड एज कैप्सूल, इसको कैप्सूल बोलते हैं. बहुत इंपॉर्टेंट है दीज पार्ट्स डू ए भी लीफ लाइक स्ट्रक्चर दिखता है मगर दे आर नॉट लीव्स, ये लीव्स नहीं है लीव्स लाइक स्ट्रक्चर है आर कॉल्ड एज राइजोड्स, ये रूट लाइक है कॉल्ड एज राइजोड्स. नेक्स्ट टॉपिक ऑफ दिस और नेक्स्ट क्लास ऑफ द क्रिप्टोगैम्स. क्रिप्टोगैम्स का नेक्स्ट प्लांट कौन सा है टेरिडोफाइटा. अभी देखो टेरिडोफाइटा विच प्लांट्स आर इंक्लूडेड इन द टेरिडोफाइटा. मोस्टली इफ यू सॉ इन द गार्डन, आपने जब गार्डन में कुछ प्लांट देखे दे आर वी कॉल देम ऑर्नामेंटल प्लांट्स और डेकोरेटिव प्लांट्स. गार्डन में जो ऑर्नामेंटल और डेकोरेटिव जो प्लांट्स होते हैं दिस प्लांट्स मोस्टली इंक्लूडेड इन टेरिडोफाइटा. वो प्लांट्स मोस्टली क्या होते हैं टेरिडोफाइटा में क्या होते हैं इंक्लूड होते हैं. विच आर द कैरेक्टर्स ऑफ दिस टेरिडोफाइटा. टेरिडोफाइटा का कैरेक्टर्स क्या आएगा ये देखो, ये गार्डन प्लांट्स है और डेकोरेटिव प्लांट्स है और ऑर्नामेंटल प्लांट्स है. फर्स्ट दिस प्लांट्स हैव स्मॉल लीव्स, ये प्लांट जो होते हैं उसको स्मॉल लीव्स आते हैं. वी कॉल देम लिपलेट्स, वो स्मॉल जो लीव्स लाइक होता है वो कॉल देम लिपलेट्स, उसको क्या बोलते हैं लिपलेट्स कहा जाता है. सेकेंड देखो लिपलेट्स, सेकेंड कैरेक्टर दे हैव रूट स्टेम एंड लीव्स. देखो ये दोनों में रूट स्टेम लीव्स ऑफसेट है, दे हैव रूट stem and leaves. Also they have a presence of conducting tissue. इसी टेरिडोफाइटा में conducting tissue भी present होते हैं. They have root, stem and leaves, but do not bear the seed or do not bear the flower. Root, stem, leaves होते हैं मगर flower और fruit नहीं होता. Therefore they are included in cryptogams. इसलिए उसका इंक्लूडिंग कहां पे क्रिप्टोगैम्स में. फोर्थ कैरेक्टर दिस प्लांट्स आर रिप्रोड्यूस बाय सेक्सुअली एंड असेक्सुअली. ये जो टेरिडोफाइटा क्लास में जो प्लांट्स आते हैं दे रिप्रोड्यूस बोथ इन बोथ वेज, वो दोनों उसका रिप्रोडक्शन दोनों वेज में होता है. दे रिप्रोड्यूस सेक्सुअली एज वेल एज असेक्सुअली. सपोज दे रिप्रोड्यूस असेक्सुअली असेक्सुअली बाय स्पोर फॉर्मेशन, स्पोर फॉर्मेशन एंड सेक्सुअली बाय गैमेट फॉर्मेशन, गैमेट फॉर्मेशन. देखो सेक्सुअली रिप्रोडक्शन कैसा होता है बाय गैमेट फॉर्मेशन एंड असेक्सुअली रिप्रोडक्शन बाय स्पोर, यहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन. मीन दिस प्लांट्स आर रिप्रोड्यूस इन बोथ वेज, का रिप्रोडक्शन बोथ वेज में होता है. विच प्लांट्स आर इंक्लूडेड इन दिस क्लास टेरिडोफाइटा, जस्ट आई हैव टोल्ड यू, मैंने आपको जस्ट कहा है ऑर्नामेंटल प्लांट्स और डेकोरेटिव प्लांट्स. देखो ये जो प्लांट्स है फॉर एग्जाम्पल फर्न, देखो ये ल्यूज लाइक स्ट्रक्चर होता है, वी कॉल देम स्मॉल ल्यूज होते हैं, वी कॉल देम लिपलेट्स, हम उसको लिपलेट्स बोलते हैं.
इसको लिफलेट्स कहा जाता है और लीव्स जैसा होता है, स्मॉल होते हैं इन स्ट्रक्चर। द फिगर दैट इज फर्न, एग्जांपल क्या है, एग्जांपल ऑफ टेरिडोफाइटा दैट इज फर्न है, ओरिएंटम है, टेरिस है। Which are the examples of class pteridophyta? Which plants are included in class pteridophyta? कौन से plants include होते हैं? Fern होता है। Class इस class में कौन से plants आते हैं? Fern होता है, Orientum होता है, Pteris होता है, और many ornamental plants और many decorative plants are included in pteridophyta class. Okay? In this way, classification of plants means class. प्लांट किंगडम इज क्लासिफाइड इनटू टू सब किंगडम। प्लांट्स किंगडम के दो सब किंगडम होते हैं, मगर विच क्राइटेरिया इज यूज फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम, प्लांट किंगडम के क्लासिफिकेशन के लिए कौन सा क्राइटेरिया यूज किया गया? अल्दो दे हैव अ रिप्रोडक्टिव, हैव अ प्रेजेंस ऑफ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन और नॉट, उसी में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है या नहीं। Those plants do not have a reproductive organs, means they reproduce by spore formation or other asexual methods. That plants are called, or that plants are included in cryptogams, means those plants do not bear the seed or fruit are called cryptogams, and those plants have reproductive organ, means those plants have a seed, fruit, flower, we call them phanerogams. हम phanerogams के बारे में next video में हम discuss करने वाले, next virtual class हम phanerogams के बारे में study करेंगे. Today we discuss only on cryptogams. This subkingdom cryptogams again classified into three classes. A subkingdom जो है cryptogams, उसका एक और divide होता है, further divided into three classes. First one कौन सा है? Thallophyta है, second one Bryophyta and last one Pteridophyta. These are the characters of these plants. ये बहुत important है. Bryophyta plants, dash dash plants are called as amphibians in the plant kingdom. Plant kingdom में कौन से plants होते हैं जिसको amphibian कहा जाता है? कौन सा आएगा? Bryophyta आएगा. Amphibians means they mostly grow on solid structure, they mostly grow on walls, stones, soils, but they required water for reproduction. That is amphibians. These plants are, or these plants do not have a root stem or leaves, but they presence, they have a root-like, stem-like or leaf-like structure called as राइजोर्स. ये राइजोर्स होते हैं, देखो ये रूट लाइक है, ये ल्यूज लाइक है, ये नॉट ट्रू ल्यूज, ये ट्रू ल्यूज नहीं है, ये रूट लाइक स्ट्रक्चर है, ये राइजोर्स है. और यहाँ पे लिफलेट्स होते हैं, लिफलेट्स मीन स्मॉल ल्यूज होते हैं, दे हैव अ रूट स्टेम ल्यूज बट डू नॉट बियर द फ्लावर और डू नॉट हैव अ सीड. रूट स्टेम ल्यूज है, ये दोनों में नहीं है, इसमें है मगर फ्रूट नहीं है, सीड नहीं होता. इसमें कंडक्टिंग टिश्यू प्रेजेंट होते हैं, विच आर कंडक्टिंग टिश्यू, जाइलम एंड फ्लोएम कंडक्ट द, जाइलम कंडक्ट द वाटर, फ्लोएम कंडक्ट द फूड. उसके बाद रिप्रोडक्शन कैरी बाय बोथ असेक्सुअली एंड सेक्सुअली, बाय असेक्सुअल मींस बाय स्पोर फॉर्मेशन एंड सेक्सुअल मींस बाय गैमेट फॉर्मेशन. यहाँ पे स्पायरोगायरा हो, अल्वा है, यूरोथ्रिक से हो, फ्रेगमेंटेशन से उसका रिप्रोडक्शन होता है, यहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन से होता है. सम फंगाई आर ऑल्सो इंक्लूडेड इन थैलोफाइटा, सब फंगाई जो प्लांट है वो थैलोफाइटा में इंक्लूडिंग है, बट दे आर हेटरोट्रॉपिक इन नेचर. देयरफॉर यहाँ पे जो फंगाई इंक्लूडिंग जो कुछ ऑर्गेनिजम्स है वो थैलोफाइटा में है, बट दे आर हेटरोट्रॉपिक इन नेचर. वो हेटरोट्रॉपिक है, उसका रिप्रोडक्शन बाय ओ और दे रिप्रोड्यूस बाय स्पोर फॉर्मेशन, और उसका रिप्रोडक्शन क्या होता है? बाय स्पोर फॉर्मेशन होता है. ओके, आर यू सेटिस्फाइड? इफ यू लाइक दिस वीडियो, शेयर इट, कमेंट ऑन इट, like it, subscribe my channel, press bell icon, that's why you will get instantly notification of next videos. Thank you.